गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू आर फीलिंग वेल एट योर प्लेसेस। आई एम विनय सर फ्रॉम श्री ज्योति एजुकेशनल ग्रुप। टुडे वी आर डिस्कस अबाउट चैप्टर 4, डिटरमिनेंट्स इन मैथमेटिक्स। नाउ इन दिस चैप्टर टुडे वी आर डिस्कस अबाउट द फॉर्मूला ऑफ 2/2 डिटरमिनेंट्स, 3/3 डिटरमिनेंट्स, properties of the determinants, minors, cofactors, area of triangles and collinearity of the points. Now if A equals to Aij is a square matrix of order n, then the determinant of A is denoted by det A or determinant of A. Basically here to study in previous topic matrix. Matrix is arrangement of elements, and to solve the matrix we have to find new matrix. But in determinant is always a square matrix and it has unique solution. Matrix kisi bhi arrangement mein ho sakti hai. Matrix ko solve karne pe koi bhi new matrix form mein formed hogi, but determinant hamesha ek square matrix hoti hai और स्क्वायर मैट्रिक्स से हमें एक यूनिक सॉल्यूशन मिलता है। डिटरमिनेंट हैज अ यूनिक सॉल्यूशन बट मैट्रिक्स इज ओनली अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट्स। डिटरमिनेंट ऑफ ए स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 1, ऑर्डर 1 डिटरमिनेंट इज द सिंगल एलिमेंट इन द स्क्वायर मैट्रिक्स। इट इज 1 रो एंड 1 कॉलम। नाउ दिस इज 1/1 स्क्वायर मैट्रिक्स। If A equals to A11 is a square matrix of order 1, then the determinant of A is defined as determinant of A equals to A11, means in 1/1 determinant the value determinant is a value of element itself. Determinant of matrix of order 2/2 means in the square matrix it has 2 rows, 1, 2. इसमें 2 rows हैं and 2 columns हैं. Now we have to find the value of determinant A in 2/2. 2/2 determinant, now the elements are A11, A12, A21, A22. It has 2 rows and 2 columns. By the use of cross multiplication method, से हम A11 को A22 से multiply करेंगे, then A21 को A12 से मल्टीप्लाई करेंगे एंड टेकिंग नेगेटिव साइन बिटवीन द प्रोडक्ट ऑफ दिस एलिमेंट्स। नाउ A11 इज मल्टीप्लाइड बाय A22 माइनस A12 इज मल्टीप्लाइड बाय A21। नाउ द एग्जांपल based on exercise 4.1, matrix is 5 4 minus 2 3, and this is a square matrix. In this square matrix 2 rows and 2 columns. तो हम इसकी value by 2/2 determinant formula से find कर सकते हैं। A11 A22 से मल्टीप्लाई होगा, A12 A21 से मल्टीप्लाई होगा एंड बिटवीन साइन इज नेगेटिव। नाउ 5 इज मल्टीप्लाइड बाय 3, माइनस 4 इज मल्टीप्लाइड बाय माइनस 2। नाउ इट इज 5 3 15 प्लस 4 2 8। नाउ द वैल्यू डिटरमिनेंट इज 23। तो हम 2/2 डिटरमिनेंट की वैल्यू क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मैथड से फाइंड कर सकते हैं। A11 A22 से मल्टीप्लाई होगा माइनस A12 A21 से मल्टीप्लाई होगा एंड दिस इज द वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट A। दिस इज द वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट A। नाउ नेक्स्ट इज डिटरमिनेंट ऑफ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3। स्क्वायर मैट्रिक्स इट हैज 3 रोज 1 2 3 एंड 3 कॉलम 1 2 3। Now 9 elements are exist in the determinant 3/3.
This is the element of first row and first column A11, second element of first row A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32, A33. Means the 9 elements arranged in this square matrix. Yes. Now the determinant are A11, A12, A13, A21, A22, A23, second row का third element, third row का first element, third row का second element, third row का third element. 3x3 determinant को calculate करने का सबसे best method है. हम जिस एलिमेंट को कंसीडर कर रहे हैं उसकी रो और कॉलम को हम एलिमिनेट कर देंगे, हटा देंगे. नाउ A11 एलिमेंट, नाउ दिस रो एंड दिस कॉलम आर एलिमिनेट. नाउ बाय द 2x2 क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड दिस A22 इज मल्टीप्लाइड बाय A33 एंड A23 इज मल्टीप्लाइड बाय A32. Now by the use of cofactor sign, in further study, what is cofactor? I have explained. A12, second element cofactor sign is negative. Then we have to write minus A12. इसके लिए भी हम first row और second column को eliminate कर देंगे. तो balancing element A21, A31, A23. A33 remaining बचता है, तो फिर A21 is multiplied by A33 and A23 is multiplied by A31. Then cofactor sign is positive A13. अब हम first row और third column को eliminate कर देंगे, तो balancing element is A21, A31, A22, A32. Then A21 मल्टीप्लाई होगा A32 से एंड माइनस A22 मल्टीप्लाई होगा A31 से. और इस फॉर्मूले पे बेस्ड वी हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन इन एक्सरसाइज 4.2. सिंगुलर मैट्रिक्स. सिंगुलर मैट्रिक्स, अ स्क्वायर मैट्रिक्स is a singular matrix if its determinant is 0 or the value of determinant equal to 0, otherwise it is a non-singular matrix. यदि हम किसी भी determinant की value calculate करते हैं और वो determinant की value यदि 0 आ जाती है, तो we can say this is a singular matrix. Now, next, property of determinant is very important for board exams because the proving question based on the properties of determinant in exercise 4.2. Now, first property is let A equals to Aij be a square matrix of order n. यदि हमें कोई matrix A equal to Aij एक square matrix दे रखी है, तो determinant of A की value जो है वो उसके ट्रांसपोज के डिटरमिनेंट के इक्वल होती है. नाउ गिविंग द एग्जांपल ऑफ बेस ऑफ दिस प्रॉपर्टी, इन दिस मैट्रिक्स ए एलिमेंट इज 2, 3, 4, 8 एंड वी हैव टू यूज 2x2 फॉर्मूला इन दिस डिटरमिनेंट. 2 इज मल्टीप्लाइड बाय 8, 3 इज मल्टीप्लाइड बाय 4. तो 2 × 8 माइनस 3 × 4, 8 to just 16, 4 3 is 12, then 16 minus 12 is 4. Now we are taking transpose of this matrix. Transpose का work होता है कि वो रो को कॉलम में या कॉलम को रो में कन्वर्ट करता है. तो यदि हम रो को कॉलम में कन्वर्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे, 2, 3, 4, 8. Now 2 is multiplied by 8 and 3 is multiplied by 4. हमने transpose किया है. Then we are taking its determinant. अब हम इसकी determinant value निकालें, तो 2 × 8 minus 3 × 4
Now it is 16 minus 12 is 4. Now both the values are equal. Value of determinant is 4 and its transpose value determinant is 4. Now we can say determinant of A is equals to the transpose value of determinant A. Second property, let A equals to Aij be a square matrix, the two rows and two columns are interchanged in determinant, then the value is same but sign is opposite. यदि किसी स्क्वायर मैट्रिक्स में हम टू रोज या टू कॉलम को इंटरचेंज कर दें, टू रोज और टू कॉलम्स को यदि हम इंटरचेंज कर देते हैं तो वैल्यू डिटरमिनेंट विल बी सेम बट साइन इज अपोजिट, उसका साइन अपोजिट हो जाएगा बट वैल्यू जो आएगी डिटरमिनेंट की विल बी सेम. नाउ गिवन द एग्जांपल ऑफ दिस, एग्जांपल इज द value determinant A, elements are 1, 3, 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Now solve this determinant 1, first row and first column eliminate, 2 is multiplied by 1 is 2, minus 1, 1 is 1. Second element will be negative, minus 3, first row or second column ko eliminate kar dein. तो 2 1 जर 2 एंड 1 1 जर 1 प्लस 4 फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को एलिमिनेट करते हैं, इट इज 2 1 जर 2 माइनस 2 1 जर 2, नाउ इट इज 1 माइनस 2 माइनस 1 इज 1, 3 1 जर 3 प्लस 0, नाउ द वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज माइनस 2. नाउ बाय द प्रॉपर्टी, अब हम प्रॉपर्टी का यूज करते हैं. प्रॉपर्टी क्या कहती है हमारी कि हम डिटरमिनेंट की टू रोज या टू कॉलम्स को इंटरचेंज कर दें. मैं यहाँ पे दो रोज को इंटरचेंज करता हूँ, फर्स्ट और सेकंड को, सेकंड को फर्स्ट की जगह एग्जिस्ट करते हैं और फर्स्ट को सेकंड की जगह, और अब इसकी डिटरमिनेंट वैल्यू हम फाइंड करते हैं. नाउ टू फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम एलिमिनेट हो गया, इट इज 3 1 जर 3 माइनस 4 1 जर 4, सेकेंड इज नेगेटिव एलिमेंट, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम एलिमिनेट, इट इज 1 माइनस 4 प्लस थर्ड एलिमेंट इज 1, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम इज एलिमिनेट, इट इज 1 माइनस 3, कैलकुलेट इट, इट इज 2 इंटू माइनस 1, 2 इंटू माइनस 3 प्लस 1 इंटू माइनस 2, नाउ इट इज माइनस 2 प्लस 6 माइनस 2, नाउ इट इज माइनस 4 प्लस 6 इक्वल्स टू 2. व्हाट रिजल्ट, नाउ द वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट विल बी सेम बट साइन इज अपोजिट. नाउ द थर्ड प्रॉपर्टी इज लेट A इक्वल्स टू Aij बी ए स्क्वायर मैट्रिक्स, द एलिमेंट ऑफ टू रोज और टू कॉलम्स, टू रोज और कॉलम्स आर सेम, देन द वैल्यू डिटरमिनेंट इज जीरो. मीन्स यदि किसी डिटरमिनेंट में टू रोज या टू कॉलम्स के एलिमेंट सेम है, नाउ द वैल्यू डिटरमिनेंट इज जीरो, तो डिटरमिनेंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी. नाउ सी द एग्जाम्पल ऑफ प्रॉपर्टी थर्ड. नाउ द एग्जाम्पल इज determinant of A equals to 2, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 4, 2. Now in this determinant, हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे टू रोज के एलिमेंट सेम है. फर्स्ट रो में 2, 1, 1, सेकेंड रो में भी 2, 1, 1, एंड बाय द प्रॉपर्टी वी कैन से द वैल्यू डिटरमिनेंट इज जीरो. कैलकुलेट इट, टू फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम एलिमिनेट, इट इज 2 माइनस 4, सेकेंड एलिमेंट इज नेगेटिव, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम इज एलिमिनेट, इट इज 4 माइनस 3 प्लस 1, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम एलिमिनेट, इट इज 8 माइनस 3, एंड सॉल्व दिस, 2 2 माइनस 4 इज माइनस 2, 1 4 माइनस 3 इज 1 एंड 8 माइनस 3 इज 5.
Now minus 4 minus 1 plus 5, then minus 5 plus 5 equals to 0. Now property third is verified. कि यदि टू रोज या टू कॉलम्स सेम है तो वैल्यू डिटरमिनेंट इज जीरो. फोर्थ प्रॉपर्टी, इफ ईच एलिमेंट ऑफ अ रो और कॉलम ऑफ अ डिटरमिनेंट इज मल्टीप्लाइड बाय अ कॉन्स्टेंट के, देन द वैल्यू ऑफ द न्यू डिटरमिनेंट इज के टाइम्स द वैल्यू ऑफ द ओरिजिनल डिटरमिनेंट. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज किसी भी कॉन्स्टेंट वैल्यू को हम मैट्रिक्स के अंदर ईच एलिमेंट से मल्टीप्लाई करते हैं, जबकि इन डिटरमिनेंट जो स्केलर क्वांटिटी होती है वो हम किसी पर्टिकुलर एक रो या एक कॉलम से मल्टीप्लाई करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग ए वन रो या वन कॉलम से कॉमन लेते हैं. नाउ द एग्जांपल ऑफ दिस प्रॉपर्टी, एग्जांपल इज डिटरमिनेंट ऑफ ए इक्वल्स टू डिटरमिनेंट ऑफ 3, 2, 1, 4. बाय द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मैथड ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा, इट इज 3 × 4 − 2 × 1, दैट इज 12 − 2 = 10. नाउ सी हियर वी हैव टू मल्टीप्लाई दिस डिटरमिनेंट बाय 3. अगर मैं इस डिटरमिनेंट को 3 से मल्टीप्लाई कर दूं तो 3, 2, 1, 4. व्हाट वी कैन से इट इज 3, अगर फर्स्ट रो से अंदर मल्टीप्लाई होता है, क्योंकि डिटरमिनेंट में कॉन्स्टेंट पर्टिकुलर वन रो या वन कॉलम से ही मल्टीप्लाई होता है या उसे कॉमन लिया जाता है, तो इट इज 3 × 3 = 9, 3 × 2 = 6, 1, 4. कैलकुलेट इट इज बाय 2 by 2 डिटरमिनेंट, 9 × 4 = 36, −6 × 1 = 6, it is 30, and 30 we have to write 3 × 10, and 10 is the value of the determinant A. Now 3 into determinant of A. Now fourth property is clear. Next, fifth property. Fifth property is if each element of row or column of a determinant of A can be expressed as the sum of the determinant of two or more matrices of the सेम ऑर्डर. यदि किसी डिटरमिनेंट में एक रो या एक कॉलम को हम किसी अदर एलिमेंट से ऐड करके कैलकुलेट करते हैं तो उसकी वैल्यू, या उसको सेपरेट करके कैलकुलेट करें उसकी वैल्यू, बोथ आर सेम. नाउ सी द एग्जांपल ऑफ दिस. Now the example is A equals to A1 plus alpha 1, A2 plus alpha 2, B1, B2, and calculate its determinant value by 2 by 2 formula. A1 plus alpha 1 is multiplied by B2 minus A2 plus alpha 2 is multiplied by B1. Now product it, A1 B2 plus alpha 1 B2 minus A2 B1 minus B1 alpha 2. Now by the property, अब हम इसको सेपरेट कर दें. एडिशन से पहले वाले एलिमेंट को लेके एक डिटरमिनेंट बना लें और एक एडिशन से बाद वाले एलिमेंट्स को लेके एक डिटरमिनेंट बना लें और कैलकुलेट करें इसको. नाउ दिस इज A1 B2 माइनस A2 B1 बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, ये से मल्टीप्लाई होगा अल्फा 1 B2 माइनस अल्फा 2 B1, एंड बोथ द वैल्यूज आर सेम. नाउ प्रॉपर्टी फिफ्थ बी क्लियर. Next is sixth property is same from the procedure of fifth property, but the scalar product of the second column
हमने इसके अंदर सेकंड कॉलम के जो एलिमेंट है उनको स्केलर से प्रोडक्ट करके ऐड किया है, और प्रॉपर्टी 5 के यूज से जब कैलकुलेट किया तो बोथ द वैल्यूज ऑफ द डिटरमिनेंट्स आर इक्वल। यदि किसी डिटरमिनेंट के अंदर हम स्केलर क्वांटिटी को किसी एक रो या एक कॉलम से प्रोडक्ट करके ऐड करते हैं तो वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट इज सेम। नाउ प्रॉपर्टी 6 इज वेरीफाइड। नेक्स्ट इज माइनर्स। माइनर्स इज माइनर इज अ मैट्रिक्स ए इक्वल्स टू ए आई जे बी ए स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर एन। किसी ऑर्डर एन की कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है ए इक्वल्स टू ए आई जे, द माइनर रिप्रेजेंट एम आई जे ऑफ ए आई जे इन ए इज द डिटरमिनेंट ऑफ द ऑब्टेंड बाय लीविंग रो आई एंड जे कॉलम ऑफ मैट्रिक्स ए। इन सिंपल लैंग्वेज हम ये कह सकते हैं कि माइनर्स जब हम किसी डिटरमिनेंट की जिस एलिमेंट का माइनर निकाल रहे हैं उसकी रो और कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे, हटा देंगे, तो जो बैलेंसिंग एलिमेंट बचेगा इट इज कॉल्ड माइनर्स। नाउ द एग्जांपल इज एलिमेंट इन द डिटरमिनेंट इज 4-7-3-2। नाउ वी हैव टू राइट द माइनर्स ऑफ दिस एलिमेंट्स m11 m12 m21 m22। वी कैन से दिस इज द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, दिस इज फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम एलिमेंट एंड सेकेंड रो सेकेंड कॉलम एलिमेंट। नाउ m11 के लिए हमने फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम को एलिमिनेट किया तो बैलेंसिंग एलिमेंट क्या बचा 2। जब हम -7 का माइनर निकाल रहे हैं तो फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे तो बैलेंसिंग एलिमेंट इज -3। नेक्स्ट इज सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे तो बैलेंसिंग एलिमेंट इज -7, और सेकेंड रो सेकेंड कॉलम को एलिमिनेट कर देंगे तो बैलेंसिंग एलिमेंट इज 4। तो माइनस वेरी इजी, हम किसी भी एलिमेंट का जब माइनर फाइंड करते हैं तो उसकी रो और कॉलम को जब हम एलिमिनेट कर देंगे तो जो बैलेंसिंग एलिमेंट बचेगा इट इज कॉल्ड माइनर्स। कोफैक्टर्स, लेट ए इक्वल्स टू ए आई जे बी ए स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर एन। ऑर्डर एन की कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है ए आई जे, द रिप्रेजेंटेशन ऑफ माइनर ऑफ ईच एलिमेंट बाय द साइन -1 की पावर आई प्लस जे इज कॉल्ड कोफैक्टर्स। मीन्स किसी भी माइनर को जब हम इस साइन से डिनोट करेंगे तो वो कोफैक्टर्स कहलाएगा। मीन्स सी हियर जस्ट लाइक द एलिमेंट ऑफ दिस, दिस इज a12 एंड a12 का जो कोफैक्टर है हम उसको f21 से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कैपिटल a21 से भी डिनोट कर सकते हैं। नाउ सी हियर द सिंबल ऑफ द साइन इज -1 की पावर i प्लस j, i इज 1, j इज 2, -1 की पावर 1+2 इंटू माइनर एंड माइनर इज दिस रो एंड दिस कॉलम इज एलिमेंट इट इज -3 एंड -1 की पावर 3 इंटू -3। नाउ -1 की पावर 3 इज नेगेटिव, -1 इंटू -3 एंड -3। तो बेसिकली कोफैक्टर जब हम माइनर को -1 की पावर i प्लस j साइन से डिनोट करेंगे देन इट इज कॉल्ड कोफैक्टर्स। नेक्स्ट टॉपिक इज फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल विच वर्टिसेस आर गिवन। यदि हमें किसी ट्राइंगल के वर्टिसेस गिवन है तो हम उसका एरिया कैसे फाइंड करेंगे। सी हियर, यस, नाउ इन दिस ट्राइंगल ए बी सी यू हैव टू गिवन द वर्टिसेस ऑफ द ट्राइंगल। ट्राइंगल के वर्टिसेस दे रखे हैं, वर्टेक्स ए के कोऑर्डिनेट हैं x1 y1, बी के कोऑर्डिनेट है x2 y2 एंड सी के कोऑर्डिनेट है x3 y3। तो बाय द यूज ऑफ डिटरमिनेंट हम इसका एरिया
फाइंड कर सकते हैं. नाउ द फॉर्मूला इज डिटरमिनेंट ऑफ ए इक्वल टू 1/2. फर्स्ट कॉलम में हम जो भी हमारे एबिसिस हैं कोऑर्डिनेट्स के या एक्स कोऑर्डिनेट है उनको अरेंज करेंगे. सेकंड कॉलम में हम इसके ऑर्डिनेट्स जो वाई कोऑर्डिनेट्स हैं इनको अरेंज करेंगे. एंड थर्ड कॉलम वी हैव टू राइट 1 1 1. एंड बेसिकली दिस फॉर्मूला इज यूज्ड इन एक्सरसाइज 4.3. नाउ 1/2 सॉल्व बाय द 3/3 डिटरमिनेंट फॉर्मूला एक्स वन. फर्स्ट और फर्स्ट कॉलम को एलिमिनेट किया तो 1 इज मल्टीप्लाइड बाय वाई टू एंड 1 इज मल्टीप्लाइड बाय वाई थ्री, इट इज माइनस वाई थ्री. सेकेंड एलिमेंट इज नेगेटिव. फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम एलिमिनेट किया इट इज एक्स टू माइनस एक्स थ्री प्लस 1. फर्स्ट रो थर्ड कॉलम एलिमिनेट किया इट इज एक्स टू वाई थ्री माइनस एक्स थ्री वाई टू. एंड बाय दिस वी हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी. इफ द थ्री पॉइंट्स ए बी सी आर कॉलिनियर, कॉलिनियर का मतलब ये तीनों पॉइंट्स एक ही लाइन पे आ जाए. नाउ दिस थ्री पॉइंट्स लाइज ऑन द स्ट्रेट लाइन, देन द एरिया ऑफ ट्राइंगल इक्वल्स टू जीरो इफ पॉइंट्स ए बी एंड सी आर कॉलिनियर. नाउ द फॉर्मूला इज डिटरमिनेंट ऑफ एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री वाई वन वाई टू वाई थ्री 1 1 1 इक्वल्स टू जीरो. यदि एरिया ऑफ ट्राइंगल जीरो हो जाएगा तो ये तीनों ही पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन पे आ जाएंगे. नाउ दिस थ्री पॉइंट्स आर कॉलिनियर. आई होप यू आर अंडरस्टूड वेरी वेल दिस टॉपिक वे टू कवर एक्सरसाइज 4.1 बेस्ड ऑन 2/2 डिटरमिनेंट, 4.2 बेस्ड ऑन प्रॉपर्टी ऑफ डिटरमिनेंट एंड 3/3 डिटरमिनेंट्स, 4.3 इज बेस्ड ऑन एरिया ऑफ ट्राइंगल एंड कॉलिनेटी एंड 4.4 बेस्ड ऑन माइनस एंड को फैक्टर्स. यू डू प्रैक्टिस क्वेश्चंस एट योर होम. थैंक यू वेरी मच.